Assalamualaikum. Today the topic of our discussion is Advanced Trauma Life Support, that is ATLS. What is ATLS? Before we move towards ATLS, we have to understand what is basically trauma. As I have highlighted here, that trauma is defined as the cellular disintegration with super-added cell death due to environmental energy transfer, which is beyond body resistance. We are now here to learn this definition, to memorize this definition in three parts. That is, first, there is cellular disintegration with super-added cell death. As a result of cellular disintegration, there is cell death. And after cell death is basically by which phenomena? It is because of environmental energy transfer, which is beyond the body resistance. The body cannot bear that energy transfer. So there is cellular disintegration and super-added cell death. So here we memorize the definition of trauma. Now moving on towards further, what is basically advanced life trauma support? Before we have to advance for this, what is ATLS? We have a few concepts which we need to grab. There is golden hour. What is that golden hour? Golden hour basically hota ke hai. It's the concept that timely prioritized interventions are necessary to prevent death and disability. Basically, golden hour is that time in which we have received the patient in COD. And we are there to manage our patient. In order, we have main protocols we are following are to prevent the death and disability, which is killing the patient. Further exploring the golden hour concept, as golden hour concept is the urgent systemic evaluation and resuscitation in the initial phase of trauma that can save many lives. Basically, hua kya hai? Urgent systemic evaluation hai. सारे के सारे जितने सिस्टम्स हमारी बॉडी में हैं, सिस्टमिक सिम्टम्स, उनकी इवैल्यूएशन है, रीसर्सिटेशन है इन द इनिशियल फेज ऑफ ट्रॉमा. क्यों करते हैं? इन ऑर्डर टू सेव द लाइफ ऑफ मेनी पेशेंट. गोल्डन आवर का कॉन्सेप्ट बेसिकली ये है, वेन एवर वी रिसीव अ पेशेंट इन इमरजेंसी, वेन एवर गोल्डन आवर इज दैट वेन एवर वी रिसीव अ पेशेंट इन इमरजेंसी, वेन एवर वी रिसीव अ ट्रॉमेटिक इंजरी ऑफ अ पेशेंट, द पर्पज ऑफ आर बिंग देयर इज टू मैनेज द पेशेंट इन दैट वन आवर. जैसे हमारे पास पेशेंट रिसीव हुआ है, आर टाइम स्टार्ट्स नाउ, वी हैव टू मैनेज द पेशेंट. टाइम स्टार्ट हुआ, एक आवर हमारे पास आ गया, ये वो गोल्डन आवर है, ये वो टाइम पीरियड है जिसमें अगर हमने अपने पेशेंट की लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन को ट्रीट कर लिया, प्रिवेंट कर लिया, हमने अपने पेशेंट की लाइफ को सेव कर लिया. ठीक है, ट्रॉमेटोलॉजी में क्या है कि गोल्डन आवर रेफर्स टू द टाइम पीरियड लास्टिंग फॉर वन आवर और लेस फॉलोइंग ट्रॉमेटिक इंजरी ड्यूरिंग विच देयर इज अ हाईएस्ट पॉसिबिलिटी दैट एडवोकेट ट्रीटमेंट विल प्रिवेंट डेथ. अगर हम एडुकेट ट्रीटमेंट कर देंगे तो जो हम पेशेंट की डेथ है उसको हम प्रिवेंट कर सकते हैं. ये हो गया गोल्डन आवर का कंसेप्ट. ATLS प्रोवाइडर टीम में हमारे पास क्या क्या होते हैं? ATLS प्रोवाइडर टीम इज बेसिकली कंसिस्ट ऑफ डॉक्टर्स, नर्सेस, ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट असिस्टेंट्स व्हिच आर OT असिस्टेंट्स, रेडियोग्राफर्स इन ऑर्डर टू चेक फॉर एनी काइंड ऑफ फ्रैक्चर्स और एनी काइंड ऑफ हेमाटोमास, वी नीड रेडियोग्राफ्स एंड अदर सपोर्ट पर्सनल हु हैव नो अदर कमिटमेंट दैट दे एक्सेप्ट टू रिसीव द ट्रॉमेटिक पेशेंट एंड टू ट्रीट देम. And now further moving towards ATLS provider, we know that arrangement of doctors, nurses or OT assistants is expensive arrangement. Many hospitals even cannot even afford this level of cover. If the doctors involved are residents, senior consulting staff should immediately available if necessary. Now we have made two organizations in order to be able to be available for the treatment of patient, which include vertical organization and horizontal organization. In vertical organization, there is one doctor that can safely look after a multiple injured patient. That means agar ek patient hai, usko chest injury hui hai, usko head injury hui hai, usko limb injury bhi hui hai, to un sab injuries ko at a time ek doctor treat kar raha hai. Ek doctor us patient ke upar maujood hai. Task jo hai wo perform karega in a sequence one after the other. ठीक है, लेकिन अब हमारे हमारे माइंड में ये सोच आती है कि इतने सारा मल्टीपली इंजर्ड पेशेंट है, उसके लिए क्यों ना मल्टीपल डॉक्टर्स होने चाहिए इंस्टेड ऑफ वन. ये ना हो कि एक पेशेंट जब उसका एक जो है पाथवे, एक जो सिस्टमिक इवैल्यूएशन को ट्रीट करने में लगाए तो दूसरा जो है ना सिस्टम वो उसका एक्सपायर हो जाए. इसलिए ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसको हम इतना कंसिडर नहीं करते. द वर्टिकल ऑर्गेनाइजेशन इज़ द लीस्ट इफेक्टिव मैथड ऑफ प्रोसीडिंग, ये हमारी बुक ने भी मैंशन कर दिया हुआ है. ठीक है, अब हम मूव ऑन करते हैं टुवर्ड्स द हॉरिजॉन्टल ऑर्गेनाइजेशन. हॉरिजॉन्टल ऑर्गेनाइजेशन में जो है हम फॉलो करते हैं टीम अप्रोच. टीम अप्रोच में क्या होता है कि एक टीम पूरी हमारे पास मौजूद होती है, वो पेशेंट को हेड टू टो तक जो हमारे रिसर्सिटेशन मेजर्स होते हैं, सिस्टमिक इवैल्यूएशन होती है, वो प्रोवाइड करती है.
नाउ मूविंग ऑन टूवर्ड्स दिस ADLS फिलोसफी. ADLS फिलोसफी में हमारे पास स्टेप्स कौन कौन से होते हैं? हमारे पास दो मेजर स्टेप्स होते हैं, एक तीन मेजर स्टेप्स होते हैं. एक हमारे पास प्राइमरी सर्वे और रीससिटेशन होता है, एक सेकेंडरी सर्वे होता है और एक डेफिनेटिव केयर होता है. ठीक है, प्राइमरी सर्वे एंड रीससिटेशन में हमने सबसे पहले क्या डायग्नोस करना होता है कि व्हाट इज़ किलिंग द पेशेंट, और उसमें हमारे पास क्या क्या आता है. बेसिकली उसमें हमारे पास एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन, एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम दैट इज़ रिलेटेड टू रेस्पिरेटरी सिस्टम, दैट इज़ रिलेटेड टू एयरवे, वो हम डील करते होते हैं. ठीक है, उसमें हमारे पास क्या होते हैं, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन होती है. सबसे पहले हमने देखना है व्हाट इज़ किलिंग द पेशेंट, क्या किल कर रहा होता है पेशेंट को. मोस्टली एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन, ब्रीथिंग एंड सर्कुलेशन आर आइडेंटिफाइड, उसको हम आइडेंटिफाई करेंगे और फिर ट्रीट कर देंगे. सेकेंडरी सर्वे में क्या होगा कि अब हम पेशेंट का हेड टू टो कंप्लीट एग्जामिनेशन करेंगे. उसके बाद हम आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन से एरिया में पेशेंट को मसला है, कौन से एरिया जो है वो पोटेंशियली लाइफ थ्रेटनिंग इंजरी से जो है ना इफेक्टेड है और हमें उसकी मैनेजमेंट करनी है. डेफिनेटिव केयर में ये है कि अब हमने एक डेफिनेटिव मैनेजमेंट प्लान बना लेना है कि अब हमने इंजरी तो आइडेंटिफाई कर ली, अब हमें उस इंजरी को ट्रीट कैसे करना है, उसके लिए हम डेफिनेटिव केयर की तरफ प्रोसीड करते हैं. फर्स्ट स्टेप ऑफ ATLS फिलॉसफी दैट इज प्राइमरी सर्वे एंड रिससिटेशन. इसमें अभी हमने जिक्र किया कि हमने क्या करना है, व्हाट इज किलिंग द पेशेंट, उसको हमने ट्रीट करना है, जिसमें एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन है जो कि किल कर रही है पेशेंट को, अगर उसको रिलीव ना किया गया. इन सवेयर ट्रामा असेसमेंट एंड रीससिटेशन शुड बी परफॉर्म साइमल्टेनियसली. अगर सवेयर ट्रामा है तो उसमें हमें असेस भी करना है और रीससिटेट भी एक साथ करना है. इसीलिए जो गोल्डन आवर का कंसेप्ट है वो बेसिकली इस प्राइमरी सर्वे में अप्लाई होता है. अब जो प्राइमरी सर्वे है इसके अंदर हमारे पास 5 कंपोनेंट्स होते हैं जिनको एब्रिवेशन ABCDE से रिप्रेजेंट करते हैं. इनको हम सेपरेटली भी मैंशन करते हैं. इसके लिए अब हम मूव ऑन करते हैं फर्दर कि ए हमारे पास क्या रिप्रेजेंट करता है, बी क्या रिप्रेजेंट करता है, सी एंड डी ई क्या रिप्रेजेंट करते हैं. ए हमारे पास एयरवे मेंटेनेंस एंड विद सर्वाइकल स्पाइन प्रोटेक्शन रिप्रेजेंट कर रहा है, बी ब्रीथिंग एंड वेंटिलेशन रिप्रेजेंट कर रहा है, सी सर्कुलेशन एंड हेमरेज कंट्रोल, डी डिसएबिलिटी एंड न्यूरोलॉजिकल स्टेटस, ई एक्सपोजर एनवायरमेंटल कंट्रोल. अब बेसिकली इन सब का मतलब क्या है, ये इनकी जो डिटेल है वो अब हम पढ़ने लगे हैं. सबसे पहले हम मूव ऑन करेंगे टूवर्ड्स एयरवे एंड एयरवे मेंटेनेंस विद सर्वाइकल स्पाइन प्रोटेक्शन. जो है इवैल्यूएशन स्टार्ट करने से पहले हमें सबसे पहले अपने पेशेंट को इवैल्यूएट करना है कि पेशेंट जो है वो अनकॉन्शियस तो नहीं है, पेशेंट कॉन्शियस है या नहीं, उसकी जो स्पीच है वो कोहेरेंट है या नहीं. तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इवैल्यूएट करेंगे पेशेंट को. इवैल्यूएशन इज परफॉर्म बाय सिंपली आस्किंग द नेम ऑफ द पेशेंट इफ़ ही इज़ कॉन्शियस एंड टॉकिंग कोहेरेंटली, दैट मीन्स एयरवे इज पेटेंट. इससे हमें पता चल जाएगा कि जो एयरवे है वो पेटेंट है और उसकी जो ब्रीथिंग है वो नॉर्मल है. मूव ऑन टू द ब्रीथिंग पार्ट, फिर हम मूव कर जाएंगे टूवर्ड्स आर बी पार्ट. यहाँ जैसे ए है हमारे पास एयरवे मेंटेनेंस, हमें किस तरह पता चलेगी, जब पेशेंट हमारा कॉन्शियस है और हमारे बात करने पर वो कोहेरेंटली रिप्लाई कर रहा है, तो इसका मतलब जो पेशेंट की ब्रीथ एयरवे है वो पेटेंट है. ठीक है, और अगर हमारा पेशेंट अनकॉन्शियस है, अनेबल टू टॉक है, तो हम उसके जो मैनेजमेंट प्रोटोकॉल है फॉर एयरवे कंट्रोल, एयरवे मेंटेनेंस, उसकी तरफ मूव ऑन कर लेंगे. मैनेजमेंट क्या है वो अब हम डिस्कस करते हैं. सबसे पहला जो हमारे पास मेन पॉइंट ऑफ फोकस है, बिफोर एनी मैनिपुलेशन टू द एयरवे, स्टेबलाइज करना हमने किसको, सर्वाइकल स्पाइन को. सर्वाइकल स्पाइन को स्टेबलाइज करने के लिए हम यूज़ करते हैं रिजिड कॉलर, रिजिड सर्वाइकल कॉलर यूज़ करते हैं. इसके अलावा हम ना सैंड बैग्स को प्लेस करते हैं ऑन बोथ साइड ऑफ द हेड विद द पेशेंट फोरहेड टेप्ड अक्रॉस द बैक टू द बैकबोर्ड इन द लाइन ऑफ द स्पाइनल कॉर्ड टू अवॉइड इंजरी. ये प्रोसीजर हम इतना इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन हमारे पास जो इजीली अवेलेबल जो मेथड है पेशेंट की सर्वाइकल स्पाइन को स्टेबलाइज करने के लिए, वो रिजिड सर्वाइकल कॉलर का है. ठीक है, उसके अलावा अब हम जो मूव ऑन करते हैं टूवर्ड्स मैनेजमेंट में, सबसे पहले हम क्या करेंगे, पेशेंट का माउथ ओपन कर देंगे विद द चिन लिफ्ट और जॉ थर्स्ट मैन्यूवर टू इंश्योर एयरवे पेटेंसी वाइल मेंटेनिंग इन लाइन. ठीक है, एक लाइन में मेंटेन करते हुए हम जो पेशेंट की चिन है उसको लिफ्ट करके उसका जो जॉ थर्स्ट मैन्यूवर परफॉर्म करके उसका माउथ ओपन कर देंगे. इसके साथ साथ हमें क्या करेंगे, इमोबिलाइजेशन ऑफ सर्वाइकल स्पाइन करेंगे. चिन लिफ्ट मैन्यूवर जो है वो प्रेफरेबल है क्योंकि इसकी इंसिडेंस ऑफ हाइपर एक्सटेंशन इंजरी टू द सर्वाइकल स्पाइन के चांसेस बहुत कम होते हैं. क्या करेंगे, ओपन करेंगे माउथ ऑफ द पेशेंट चिन लिफ्ट और जॉ लिफ्ट जॉ थर्स्ट मैन्यूवर. इसकी हमारे पास सिग्निफिकेंस क्या है कि हाइपर एक्सटेंशन इंजरी ऑफ द सर्वाइकल स्पाइन के इंसिडेंस लो होते हैं. देन मूविंग ऑन टूवर्ड्स, अब हमने माउथ ओपन कर लिया. माउथ ओपन करने के बाद हमने देखना है कि एयर वे को ब्लॉक करने के लिए किसी किस्म का कोई ब्लड, कोई म्यूकस, कोई स्पूटम, कोई फॉरेन बॉडी तो मौजूद नहीं है. अगर कोई फॉरेन बॉडी और ओरोफेरिंग्स को ब्लॉक किए हुए हैं तो हम उसके सक्शन कर देंगे. ठीक है, अगर हमारे पास पेशेंट अनकॉन्शियस है तो अनकॉन्शियस पेशेंट के अंदर हमारे पास जो मेजर कॉज होती है, जो मेन बात होती है, वो टंग फॉलिंग बैक होती है, फॉलिंग बैक ऑफ टंग होती है. ओरोफेरेंजियल एयरवे उसके अंदर हम पास ऑन कर देते हैं इन ऑर्डर टू कीप द एयरवे पेटेंट, और ओनली प्रीरिक्विजिट फॉर पासिंग इन ओरोफेरेंजियल एयरवे इज एब्सेंट गैग रिफ्लेक्स. गैग रिफ्लेक्स अगर एब्सेंट होगा तो हम ओरोफेरेंजियल जो एयरवे है ना वो मेंटेन कर देंगे.
अब हम मूव ऑन करते हैं, अगर हमारा पेशेंट जो है ना वो अनकॉन्शियस है और इन सारे मैन्यूवर्स के बावजूद भी उसकी ब्रीथिंग को कोई इफेक्ट नहीं हो रहा और हमने अब तक जो मैन्यूवर्स परफॉर्म किए वो सब फेल आउट हो जाते हैं, तो हम क्या करेंगे, एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन कर देंगे इन द नेक्स्ट स्टेप, ठीक है। और उसके लिए जो है हमारे पास ट्यूब के डिफरेंट साइजेज़ होते हैं, एडल्ट मेल के लिए साइज़ 8 होता है, एडल्ट फीमेल के लिए साइज़ 7 होता है, बच्चों के अंदर साइज इनके चेंज हो जाते हैं। अप्लाई करना है हमने क्रिकॉइड प्रेशर ड्यूरिंग इंट्यूबेशन टू प्रिवेंट एस्पिरेशन, कीप अप्लाइंग द प्रेशर अंटिल द कफ ऑफ द ट्यूब हैज़ बीन इन्फ्लेटेड। जब तक कफ ऑफ द ट्यूब इन्फ्लेट नहीं हो जाता हमने प्रेशर अप्लाई करते रहना है, मेक श्योर दैट द ट्यूब इज इन द करेक्ट प्लेस बाय चेकिंग कार्बन डाइऑक्साइड रिटर्न। अगर हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड का रिटर्न प्रॉपर होता है, बायलेटरल ब्रेथ साउंड्स हमें जो है ऑस्कल्टेशन पे मिल रही हैं, अब तो हमें पता चल जाएगा जो हमने ईटीटी डाली है वो अपनी नॉर्मल पोजीशन में जहाँ उसको जाना चाहिए वहाँ तक पहुँची है। उसके अलावा हम चेस्ट एक्सरे भी परफॉर्म कर लेते हैं अगर हमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि ईटीटी अपनी नॉर्मल पोजीशन में गई है या नहीं। अगर ईटीटी पॉसिबल नहीं है, एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन पॉसिबल नहीं है, तो नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा कि हमें सर्जिकल एयरवे मेंटेन करना पड़ेगा और उसमें जो हमारे पास मेन पॉइंट होता है वो मेन जो सर्जरी होती है वो क्रिकोथायरॉयडोटमी होती है। जितने भी हमारे पास ट्रॉमा पेशेंट्स होते हैं दे आर सपोज टू हैव स्पाइन इंजरी, उनके अंदर स्पाइन इंजरी होने का बहुत ज़्यादा चांस होता है। जब तक कि हम उसको जो स्पाइन इंजरी है उसको खुद से अवॉइड ना कर दें, यानी कि हम इमोबलाइज ना कर दें सर्वाइकल स्पाइन को विद सर्वाइकल कॉलर एज वी हैव रेड बिफोर, उसके लिए हम क्या करते होते हैं, हम हार्ड कॉलर्स यूज़ करते होते हैं टू इमोबलाइज द सर्वाइकल स्पाइन, ठीक है। इसके अलावा हम यूज़ करते हैं लॉन्ग रोल टेक्निक वाइल शिफ्टिंग द पेशेंट। हमने प्राइमरी सर्वे के मुताबिक प्राइमरी सर्वे का जो ए बी सी डी अप्रोच थी उसमें हमने ए जो पार्ट था उसके मैन्यूवर्स कर लिए, उसके मैनेजमेंट कर ली। नाउ वी हैव टू मूव टूवर्ड्स द बी पार्ट दैट इज ब्रीथिंग एंड वेंटिलेशन। वंस वी हैव सिक्योर्ड एयरवे देन एडुकेट ऑक्सीजनेशन एंड वेंटिलेशन मस्ट बी इंश्योर्ड। एडुकेट ऑक्सीजनेशन एंड वेंटिलेशन ऑफ द पेशेंट मस्ट बी इंश्योर्ड। ऑल इंजर्ड पेशेंट शुड रिसीव सप्लीमेंटल ऑक्सीजन एंड दे आर मॉनिटर्ड बाय द पल्स ऑक्सीमेट्री। The aim is to identify and treat six life-threatening conditions which are life-threatening condition हमारे पास कौन कौन सी हैं, airway obstruction, any kind of airway obstruction, tension pneumothorax that is air in the thorax, massive hemothorax that is blood in the thorax, open pneumothorax that is also air in the chest, इनके जो हमारे पास scenarios हैं वो मैं भी आपसे discuss करूँगी next video में, flail chest and cardiac tamponade। इनमें जो टेंशन निमोथोरैक्स है, मैसिव हीमोथोरैक्स है, ओपन निमोथोरैक्स है, फ्लेयर जस्ट कार्डिक टेम्पोरेट, ये बेसिकली तमाम की तमाम ट्रॉमेटाइज सिचुएशंस हैं। जब पेशेंट को कोई ब्लंट इंजरी होगा, स्टैब वुंड होगा, यानी काइंड ऑफ फायर आर्म इंजरी होगी, तो ये सारी कंडीशन जो है इनमें से पर्टिकुलर कंडीशन रिजल्ट करेगी। देख लिया कि ब्रीथिंग और वेंटिलेशन में हमारे पास किस टाइप की जो है ना वो इंजरीज आ सकती हैं, किस टाइप की जो है डिजीजेज़ हो सकती हैं, ट्रॉमेटिक स्टेट आ सकती है। इसमें हम वही जो हम हमेशा से पढ़ते आते हैं, हम पहले सबसे पहले पेशेंट को इंस्पेक्ट करेंगे, फिर पैल्पेट करेंगे, फिर ऑस्कल्टेट करेंगे, फिर परकस करेंगे, वही सब कुछ हम परफॉर्म करेंगे। यही जैसे हमें यहाँ पे लिखा हुआ है कि हम इंस्पेक्ट करेंगे पेशेंट को किसके लिए, कि आया हम चेस्ट ब्रीथिंग की तरफ फोकस कर रहे हैं तो हमने देखना है चेस्ट की मूवमेंट्स, ठीक है, कि चेस्ट की मूवमेंट्स हैं वो सिमेट्रिकल हैं या नहीं। ट्रॉमेटाइज पेशेंट है तो हमने देख लेनी यानी काइंड ऑफ पेनिट्रेटिंग इंजरी है या फिर ब्लंट ट्रॉमा है। फिर हम पैल्पेट करेंगे चेस्ट कैविटी को फॉर ट्रेकिया फॉर इट्स डेविएशन। चेस्ट वॉल को हम पैल्पेट करेंगे एंड फॉर फ्रैक्चर्स, कि हमारे पास कोई रिब का फ्रैक्चर तो नहीं हुआ हुआ। बैक फॉर फ्रैक्चर्स जो है बैक को हम पैल्पेट कर लेंगे फॉर फ्रैक्चर्स, क्रेपिटस देख लेंगे और एम्फिसीमा देख लेंगे। फिर हम करेंगे परकशन ऑफ द पेशेंट। परकशन ऑफ द चेस्ट वॉल जब हम करेंगे, अगर तो हमारे पास होगा ना फ्लूइड मौजूद चेस्ट कैविटी के अंदर, प्लूरल कैविटी के अंदर, तो हमारे पास जो परकशन नोट है वो आएगा डल। अ डल परकशन नोट विद एब्सेंट ब्रेथ साउंड्स इज इंडिकेटिव ऑफ हीमोथोरैक्स, ठीक है। यहाँ से जो हमें बात याद रखनी है कि जो परकशन नोट डल कब आएगा, जब अंदर फ्लूइड होगा, ठीक है। जब फ्लूइड होगा तो हमारे पास हीमोथोरैक्स रिप्रेजेंट करता है, डल परकशन नोट आ जाएगा और ब्रेथ साउंड्स एब्सेंट होंगी, ठीक है। जब हमारे पास एयर होगी एंड ट्रैवल इन द प्लूरल कैविटी, तो हमारे पास जो परकशन नोट आएगा वो हाइपर रेजोनेंट होगा, ठीक है। हाइपर रेजोनेंट परकशन नोट होगा कब, जब हमारे पास एब्सेंट ब्रेथ साउंड्स होंगी ऑन परकशन, और ये हमारे पास इंडिकेट करेगा नीमोथोरैक्स को। फिर जब हम पेशेंट को ऑस्कल्टेट करेंगे तो हमारे पास ब्रेथ साउंड जो है वो एब्सेंट होंगी और हार्ट साउंड भी डिमिनिश्ड होंगी। नेक को हम जब इवेल्यूएट करेंगे तो चूंकि हमारे पास हार्ट भी साथ इफेक्ट हो रहा है,
तो हमारे पास JVP रेज हो जाएगा, वेसल एंगॉर्ज होने, वेसल्स के अंदर जो है ना ब्लड वो एंगॉर्ज होने लग जाएगा, और हमारे पास जो है ना ब्रूई जो है ना एक साउंड होती है नॉर्मल साउंड वो सुनाई देती है थायराइड के ऊपर, वो सुनाई देगी, और सर्जिकल एम्फिसीमा के जो है ना हमें सिम्टम्स नजर आएंगे। अब इसको हम मैनेज कैसे करते हैं? इन सारी सिचुएशन को मैनेज करने के लिए हम सबसे पहले अटैच करते हैं ऑक्सीजन सेचुरेशन ऑफ पेशेंट को, हम ना असेस कर लेते हैं। अगर पेशेंट की ऑक्सीजन सेचुरेशन डिक्रीज है 95 से या 90 से कम है तो हम उसको क्या कर देते हैं, पल्स ऑक्सीमेट्री लगाते हैं, अटैच करते हैं इन ऑर्डर टू असेस द ऑक्सीजन सेचुरेशन। 100% ऑक्सीजन हम पेशेंट को एडमिनिस्टर कर देते हैं ताकि जो पेशेंट है वो एक्यूट रेस्पिरेटरी इनसफिशिएंसी के स्टेट में नहीं जाए। इसके अलावा हम क्या करते हैं, वेंटिलेशन, असिस्टेड वेंटिलेशन प्रोवाइड करते हैं विद द हेल्प ऑफ बैक मास्क डिवाइस। टेंशन निमोथोरैक्स अगर हमारे पास हो गया है तो हम नीडल डिकम्प्रेशन करते हैं इन द इन सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। नीडल डिकम्प्रेशन में ये होता है कि हम नीडल डाल के जो एंट्रैप्ड एयर होती है उसको निकाल लेते होते हैं, ठीक है। अब हमारे पास जिक्र है मैसिव हीमोथोरेक्स का। मैसिव हीमोथोरेक्स के अंदर क्या है कि बेसिकली जो है ना ब्लड वो एक्यूमुलेट हो गया चेस्ट कैविटी के अंदर, इसके लिए हम चेस्ट ड्रेन लगा देते होते हैं, चेस्ट को इंट्यूबेट करते हैं इन ऑर्डर टू ड्रेन द फ्लूइड। पेनिट्रेटिंग अगर चेस्ट ट्रॉमा है इसको हम मैनेज करते हैं पार्शियल ऑक्लूसिव ड्रेसिंग। इसमें जो हम ड्रेसिंग होती है ना वो लाइक अगर ये हमारे पास रेक्टेंगल है ना तो हम रेक्टेंगल की 4 sides हैं, हम 3 sides पे ड्रेसिंग अप्लाई करते हैं। 3 sides पे जब ड्रेसिंग अप्लाई करते हैं तो एक साइड हमारी ओपन रह जाती है। एक साइड जब ओपन रहती है तो ये हमारे पास बेसिकली ट्रीटमेंट होता है, एक हमारे पास ड्रेसिंग होती है जो कि ट्रीट करती है निमोथोरैक्स को, ओपन निमोथोरैक्स को, कि जब एक इंस्पायरेशन होती है तो जो हमने ये सीलिंग लगाई है, ड्रेसिंग लगाई है, ये सक कर जाती है इनवर्ड्स, जिसकी वजह से एयर फर्दर इंटर नहीं हो सकती, और जब एक्सपायरेशन होती है तो ये मूव करती है आउटवर्ड, जो एक्स्ट्रा इंट्रैप्ड एयर होती है वो इससे बाहर आ जाती है। फ्लेयर चेस्ट इज मैनेज कंजर्वेटिवली विद गुड एनाल्जेसिया। फ्लेयर चेस्ट एक बहुत ही ज़्यादा जो है ना पेनफुल टाइप सिचुएशन होती है, पेशेंट जो है वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होता है, पेशेंट बहुत ज़्यादा इरिटेबल होता है क्योंकि पेन हो रहा होता है पेशेंट को, तो इसको हमें, इसका जो पेशेंट होता है उसको हमें गुड एनाल्जेसिया प्रोवाइड करना पड़ता है। इफ फ्लेयर सेगमेंट इज एसोसिएटेड विद अंडरलाइंग पल्मोनरी कॉन्ट्यूशन व्हिच इज कॉजिंग हाइपोक्सिया देन इलेक्टिव इंट्यूबेशन ऑक्सीजनेशन इज वारंटेड, ठीक है। अब हमारे पास आता है डायग्नोसिस ऑफ कार्डिक टैम्पनेट। कार्डिक टैम्पनेट रिक्वायर्स अ हाई डिग्री ऑफ सस्पिशन पर्टिकुलरली फॉर पेनिट्रेटिंग वुड इज नोटेड। अब हमें कैसे पता चलेगा, हम कैसे अपना एक लुक में बता सकते हैं कि मे बी पेशेंट को कार्डिक टैम्पनेट हुआ हुआ है या नहीं? जो पेशेंट है अगर तो उसको पोस्टीरियरली दो स्कैपुलर्स के दरमियान कोई पेनिट्रेटिंग जो है ना ऑब्जेक्ट से इंजरी हुई हुई है, या अगर हमारे पास फ्रंट से देखें तो मीडियल टू निपल्स इंटीरियरली अगर हमारे पास किसी किस्म की कोई पेनिट्रेटिंग इंजरी है तो वो हमारे पास सजेस्ट करेगी जो पेशेंट है वो कार्डिक टैम्पोनेट की तरफ जा सकता है। कार्डिक टैम्पोनेट में भी क्या होता है कि फ्लूइड ओवरलोड हो गया होता है, तो हम नीडल पेरिकार्डियोसेंटेसिस कर सकते हैं जो कि लाइफ सेविंग होती है, लेकिन ये परमानेंट ट्रीटमेंट नहीं होती। परमानेंट ट्रीटमेंट जो होती है वो हम थोरेकॉटमी के जरिए करते होते हैं। यहाँ से हमारे पास जो ब्रीथिंग बी पार्ट ऑफ प्राइमरी सर्वे ऑफ ATLS था वो भी कंप्लीट हो गया। नाउ मूविंग ऑन टूवर्ड्स द सी पार्ट दैट इज सर्कुलेशन एंड हेमरेज कंट्रोल। इसमें ये होता है कि वही हमने सबसे पहले सर्कुलेशन है तो हमने इवैल्यूएट करना है पेशेंट को। इवैल्यूएशन में हमने उसके वाइटल्स चेक करने हैं, हम पेशेंट को असेस करेंगे वाया हिज पल्स वाया ब्लड प्रेशर। अब हमने देख लिया, और उसके अलावा हमने पल्स मेजर कर लिया, हमने ब्लड प्रेशर मेजर कर लिया, अब हमने पेशेंट को हेड टू टू एक दफ़ा देखा कि कौन से पार्ट को हेड टू टू असेस कर लिया। असेस करने के बाद हमने देख लिया कि पेशेंट के जो क्लोथ्स हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा ब्लड लगा हुआ है। अब हमने ये देख लिया कौन सी साइड ऐसी है जहाँ से ना ब्लीडिंग प्रोफ्यूज है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, उस पार्ट को हमने आइडेंटिफाई कर लिया। फिर हमने लुक फॉर द साइंस ऑफ इंजरी ओवर द एब्डोमिन एंड थॉरेक्स। अब हमने देख लिया कि जो थॉरेक्स है या एब्डोमिन है उस पर तो किसी किस्म की कोई ब्लीडिंग से रिलेटेड सर्कुलेशन से रिलेटेड इंजरी तो नहीं है। फिर हमने लिम्स को देख लिया, लिम्स के बाद हमने हाइड्रेशन स्टेटस ऑफ द पेशेंट देख लिया, वो हम किस तरह देखेंगे। अगर स्किन का कलर हमारे पास पेल है तो इसका मतलब पेशेंट का हाइड्रेशन स्टेटस गुड नहीं है। इन ऑर्डर टू चेक फॉर एनी कंसील्ड हेमरेज जो कि मोस्टली एब्डोमिन के अंदर पाए जाते हैं तो उसके लिए हम फास्ट परफॉर्म करते हैं, दैट इज फोकस्ड एब्डोमिनल सोनोग्राफी फॉर ट्रॉमा। इसके अलावा अगर हमने रेक्टल एग्जामिनेशन करनी है तो उसके अंदर हम डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन करते हैं। अब हमने इवैल्यूएट कर लिया पेशेंट को, इसके बाद हम पेशेंट के मैनेजमेंट करते हैं। अगर हमें कोई साइन ऐसा मिलता है जिसको ट्रीट करना है तो हम मूव ऑन करेंगे टूवर्ड्स इन मैनेजमेंट। जो हमारे पास मेन ऑब्जेक्टिव होगा मैनेजमेंट का वो ये होगा कि हमने हेमरेज को कंट्रोल करें टूवर्ड्स अ मैनेजमेंट ऑफ सर्कुलेटरी और सर्कुलेटरी प्रॉब्लम्स और हेमरेजिक कंट्रोल की तरफ। हमने देखा कि जो हमारे पास हेमरेज है ना
वो अगर एक्सटर्नल हेमरेज है तो उसको हम किस तरह से जो है ना प्रिवेंट कर सकते हैं, उसको हम प्रिवेंट कर सकते हैं बाय मैनुअल प्रेशर अप्लाई कर सकते हैं वाया हैंड अगर छोटा है हेमरेज है, और अगर बड़ा है तो उसके लिए हम प्रेशर ड्रेसिंग कर सकते हैं, ठीक है, प्रेशर पैड ड्रेसिंग कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हमें वेसल विजिबल है कि कहाँ से ब्लीडिंग पॉइंट है, ब्लीडिंग पॉइंट कौन सा है, तो हम उसको लाइगेट भी कर सकते हैं। हमें क्या करना है कि दो वाइट बोर कैन्यूलास जो है ना वो इंसर्ट कर देने हैं लार्ज वेन्स ऑफ अपर लिम के अंदर, और जो हमने ब्लड है वो ले लेना है पेशेंट का फॉर सीरोलॉजी सैम्पल ले लेना है ब्लड का, इन ऑर्डर अगर पेशेंट के अंदर कोई ब्लड ट्रांसफ्यूजन रिक्वायर्ड है क्रॉस मैच करना है ब्लड का, तो इसलिए हम ले लेंगे। अब जो हमारे पास ट्रॉमा का पेशेंट आया हुआ है उसके अंदर जो है हाइपोवोलेमिया हुआ हुआ है, ब्लड वॉल्यूम ऑलरेडी कम है, उसके अलावा हाइपोटेंशन की स्टेट में, तो हम उसके अंदर वार्म क्रेस्टेरॉइड्स की ना इंजेक्शन कर देंगे, वार्म क्रेस्टेरॉइड सॉल्यूशन उसको लगा देंगे, और उनमें जो हम मोस्टली हमारे हॉस्पिटल्स में यूज़ होता है वो रिंगल लैक्टेट होता है, ठीक है। इसके अलावा अगर हमारे पास कोई बच्चे हैं छोटे जिनकी एज 6 ईयर से कम है, उनके अंदर हमें पेरिफेरल वेन्स नहीं मिलती तो हम उनके अंदर इंट्राओशियस इन्फ्यूजन कर देते हैं, ठीक है। पेशेंट की वाइटल इंप्रूवमेंट जो है, पेशेंट वाइटल इंप्रूवमेंट विल बी कैटेगराइज एज रिस्पॉन्डर, ट्रांजिएंट रिस्पॉन्डर और नॉन रिस्पॉन्डर, इसको हम इस तरह करेंगे। अब हमने जब ये सारा कुछ लगाया, रिंग कलेक्टेड लगाया, ब्लड की ट्रांसफ्यूजन वगैरह के लिए हमने जो है ना एफर्ट की, फिर हमने ये देखना है कि जो पेशेंट है वो हमारा इन सारे के सारे अमेंडमेंट्स को रिस्पॉन्ड कर रहा है, स्लाइटली रिस्पॉन्ड कर रहा है या फिर बिल्कुल भी रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, यानी कि पेशेंट जो है वो शॉक में तो नहीं जा रहा, ठीक है। फिर हमने चूँकि हाइपोवोल्यूमिया हुआ हुआ है, ब्लड ऑलरेडी कम है, तो हमने ब्लड एंड प्लाज्मा एक्सपेंडर्स जो है ना वो पेशेंट को दे दिए। इसके अलावा हमने क्या किया कि हमने टाइपिंग की, क्रॉस मैचिंग की, ठीक है, क्रॉस मैच किया ब्लड को, और हमने ना जो क्रॉस मैच ब्लड था उसको रेडी कर लिया विद इन 30 मिनट्स, इन केस अगर पेशेंट जो है ना उसके अंदर ब्लड की जो है डिफिशेंसी हो गई है, हाइपोवोल्यूमिया हो गया। इसके अलावा हम क्या करेंगे कि हमारा वार्ड में किसी भी पेशेंट को एडमिट करने का, इमरजेंसी में एडमिट करने का प्रोटोकॉल होता है कि हम नेसोगैस्ट्रिक ट्यूब लगा देते हैं, यूरिनरी कैथेटर लगा देते हैं, नेसोगैस्ट्रिक ट्यूब लगाते हैं स्टमक के कंप्रेशन के लिए, यूरिनरी कैथेटर लगाते हैं इन ऑर्डर टू रिकॉर्ड द यूरिन आउटपुट। इसके अलावा अगर हमारे पास कोई ओपन बुक टाइप फ्रैक्चर्स हैं लाइक पेल्विक फ्रैक्चर है, तो उसको हम स्टेबलाइज करेंगे विद हेल्प ऑफ पेल्विक रैप और बाइंडर्स टू क्रिएट अ टेम्पनी डिफेक्ट एंड स्टॉप ब्लीडिंग, ठीक है। इसके मैं आपको पिक्चर दिखाती हूँ अभी के पेल्विक फ्रैक्चर्स को हम किस तरह जो है पेल्विक रैप लगाते होते हैं। अगर हमारे पास पेशेंट हीमोडायनेमिकली अनस्टेबल है तो हम लैप्रोटमी उसको वारंट करेंगे इन ऑर्डर टू कंट्रोल द ब्लीडिंग साइट, और जो हम लैप्रोटमी इसलिए करेंगे ताकि हम ब्लीडिंग पॉइंट जो है उसको स्टॉप कर सकें और पेशेंट की लाइफ को सेव कर सकें। जो पेनिट्रेटिंग इंजरीज ऑफ द नेक है ना, उनमें मोस्टली जब हमारे पास वेन्स इंजर्ड होंगी तो पेशेंट जो है उसको हम किस पोजीशन में रखेंगे। अब जाहिर बात है वेन्स इंजर्ड हो गई हैं, वेन्स इंजर्ड हो गए यानी कि ब्लड का जो है ना वो आउट फ्लो बढ़ गया है, अब वेन्स इंजर्ड है तो उसमें किसी भी किस्म की एयर एंटर होगी तो एम्बोलिज्म होने के भी चांसेस हैं। तो एयर एम्बोलिज्म को प्रिवेंट करने के लिए एक हम पोजीशन रखते हैं, जैसे स्ट्रेचर के ऊपर अगर पेशेंट है तो उसका फुट एंड हम बहुत ज़्यादा रेस कर देते हैं और हेड एंड जो है ना वो डाउन कर देते हैं। इस सिचुएशन को हम कहते हैं ट्रेंडलबर्ग पोजीशन। तो हम पेशेंट को किस पोजीशन में ले आएंगे, ट्रेंडलबर्ग पोजीशन में ले आएंगे, अगर ताकि जो है ना हम किसे प्रिवेंट कर सकें, इन ऑर्डर टू प्रिवेंट एयर एम्बोलिज्म, एयर एम्बोलिज्म से हम प्रिवेंट करेंगे। तो अब ये जो हमारे पास मैनेजमेंट थी सर्कुलेशन और हेमरेज कंट्रोल की वो भी कंप्लीट हो गई। नाउ मूविंग ऑन टूवर्ड्स द डिसएबिलिटी। जो हमारे पास प्राइमरी सर्वे ऑफ ATLS है उसमें हमारे पास जो है डी पॉइंट वो है डिसएबिलिटी, न्यूरोलॉजिकल इवैल्यूएशन और मैनेजमेंट। इसमें जो हमारे पास मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है डिसएबिलिटी को मेजर करने के, वो ग्लासगो कॉमा स्केल होता है, वो मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर में बताऊंगी कि क्या क्या उसके अंदर हम मेजर करते हैं, उसका जो टेबल है वो हमें याद करना मेमोराइज करना होता है, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर हम क्या क्या देख लेते हैं, प्यूपल का साइज़ असेस कर लेते होते हैं कि प्यूपल का साइज़ क्या है, रिएक्टिव टू लाइट है या नहीं है, ठीक है। उसके अलावा हम देख लेते हैं कि कोई लेटरलाइजिंग साइंस है लाइक हैवी पेरेसिस तो नहीं हुआ हुआ पेशेंट की, एक साइज जो है वो वन साइड जो है वो वीक तो नहीं है। इसके अलावा हम देख लेते हैं कि इंट्राक्रेनल प्रेशर रेस तो नहीं है, शुड बी रूल्ड आउट एंड इफ प्रेजेंट शुड बी मैनेज इमीजिएटली, ठीक है। इंट्राक्रेनल प्रेशर अगर रेस है तो उसको फ़ौरन हमने इमीजिएटली जो है ना मॉनिटर करना है, और उसके अलावा उसकी मैनेजमेंट भी इमीजिएटली परफॉर्म करनी है। एक्सपोजर एनवायरमेंटल कंट्रोल में क्या है कि जो टेम्परेचर ऑफ इमरजेंसी रूम है ना उसको हमने इतना मेंटेन करना है कि अगर पेशेंट को हम अनकवर रखें तो पेशेंट हाइपोथर्मिया में ना जाए। हमें करना क्या है कि हमने पेशेंट को अनड्रेस करना है कम्प्लीटली, थोरो एग्जामिनेशन करने के हम पेशेंट को कम्प्लीटली अनड्रेस करेंगे, ठीक है। हम पेशेंट को ऑब्जर्व करेंगे फ्रॉम द फ्रंट एंड फ्रॉम द बैक टू लुक फॉर एनी साइंस ऑफ इंजरी। वार्म ब्लैंकेट्स का हम इस्तेमाल करेंगे ताकि जो पेशेंट का बॉडी टेम्परेचर उसको मेंटेन रख सकें। अगर हमारे रूम में कोई एयर कंडीशनर चल रहा है तो हम उसको भी बंद कर देंगे। वार्म क्रिस्टलाइज सॉल्यूशन को हम यूज़ करेंगे फॉर रिससिटेशन। ब्लड इज ट्रांसफ्यूज्ड विद द हेल्प ऑफ ब्लड वार्मर्स। अब ये हमने सारे प्रोसीजर्स क्यों किए,
इसलिए क्योंकि जो हमारा ट्रॉमा का पेशेंट है हमने उसको अवॉइड करना है, किस सिचुएशन से हाइपोथर्मिया में जाने से हमने अवॉइड करना है, क्योंकि जो हाइपोथर्मिया में अगर पेशेंट चला गया तो हमारे पास वर्सनिंग ऑफ कोएगुलोपैथी हो जाएगी और जो हेमरेज है वो प्रोलॉन्ग कर जाएगा और ये हमारे पेशेंट की जो है ना हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस है। प्राइमरी सर्वे ऑफ ATLS कंप्लीट हो गया, हमने क्या मैनेज कर लिया इसके अंदर, सबसे पहले हमने एयरवे देख लिया, फिर हमने ब्रीथिंग देख ली उसको मेंटेन कर लिया, सर्कुलेशन और हेमरेज कंट्रोल कर लिया, फिर हमने डिसेबिलिटी देख ली उसको कंट्रोल कर लिया, फिर हमने एक्सपोजर और एनवायरमेंटल कंट्रोल जो है ना वो सब डिस्कस कर लिया। प्राइमरी सर्वे ऑफ ATLS यहाँ पे होता है कंप्लीट। टुवर्ड्स द सेकेंडरी सर्वे, आफ्टर प्राइमरी सर्वे हमें कौन सा सर्वे करना है, सेकेंडरी सर्वे करना है। सेकेंडरी सर्वे में हमें करना क्या है, पेशेंट को हेड टू टो कंप्लीट एग्जामिन करना है, पेशेंट के साथ जो मौजूद अटेंडेंट्स हैं उनसे हमने डिटेल हिस्ट्री लेनी है, फिर हमने पेशेंट को एग्जामिन करना है और अगर हमारे पास पेशेंट की कोई हेड इंजरी है या हमें कोई कॉम्प्लिकेशन नज़र आ रही है तो हमने उसका सीटी स्कैन परफॉर्म करा लेना है, ठीक है। हिस्ट्री में हमने क्या क्या क्वेश्चंस पूछने हैं, हिस्ट्री में हमने एम्पल क्वेश्चंस पूछने हैं, एम्पल इज़ एन एब्रिविएशन, ठीक है। एम्पल जैसे कि यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है, एम्पल ए स्टैंड्स फॉर एलर्जीज, एम फॉर मेडिकेशन, पी फॉर पास्ट इलनेसेस, एल फॉर लास्ट मील, एन ई फॉर एक्सपोजर और इवेंट्स, ठीक है। अब हमने हेड एंड नेक हेड टू टू एग्जामिनेशन की, तो उसमें सबसे पहले हमने एग्जामिन किया किसको, हेड एंड फेस एग्जामिनेशन की, इसमें हमने क्या किया कि इंस्पेक्शन एंड पाल्पेशन इज डन, इसलिए हमने की टू असेस फॉर द फेशियल एंड स्कैल्प बोन्स फॉर एनी क्रैपिटस, फेस और स्कैल्प बोन में कोई क्रैपिटस हमने वो देख लिया, ओरल कैविटी में, नोज में, ईयर में एनी काइंड ऑफ ब्लड या फिर CSF एक्यूमुलेट है वो देख लिया हमने, आइज़ को हमने देख लिया, आई को एग्जामिन किया एनी काइंड ऑफ फॉर फॉरन बॉडी और इंजरी, इसके अलावा हमने CT स्कैन और फेशियल बोन जो है उनके एक्सरे करा ली इन ऑर्डर टू एक्सक्लूड एनी काइंड ऑफ फ्रैक्चर, फिर हमने इस सब की मैनेजमेंट की, जितने ब्लीडिंग वुंड्स थे उनको हमने क्लीन किया और ड्रेस कर दिया, ऑक्सीजनेट कर दिया पेशेंट को विद सर्वाइकल स्पाइन केयर, फिर हम आए नेक की एग्जामिनेशन की तरफ, नेक को हमने एग्जामिन किया फॉर नेक हेमाटोमास, एम्फिसीमा और एनगॉर्जमेंट्स के लिए, ऑस्कल्टेट किया हमने पेशेंट को फॉर ब्रुई, फिर मैनेज हमने किस तरह किया कि हमने रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन लाइक एक्सरे, सीटी स्कैन और ड्यूप्ले स्कैन कर दिया, सर्वाइकल स्पाइन केयर इज कंटिन्यूड, फिर हम मूव ऑन किए लाइन वाइज, हम मूव ऑन किए टुवर्ड्स द थॉरेक्स, थॉरेक्स की हमने वही डिटेल इंस्पेक्शन की, पाल्पेशन की, परकशन की, ऑस्कल्टेशन की, हमने थोरेसिक केज को इवेल्युएट किया बोथ इंटीरियरली एंड पोस्टीरियरली फॉर एनी काइंड ऑफ सकिंग वुंड, एब्रेशन एंड ब्रूज मार्क्स, फिर हमने देख लिया इंटीरियर एग्जिट वुंड्स और फायर आर्म इंजरीज हैं या नहीं, सर्कमफेरेंशियल थोरेसिक ब्रूज मार्क्स देख लिए हमने, यूज़ ऑफ एसेसरी मसल्स एंड इंटरकोस्टल रिसेशंस आर इंडिकेशन ऑफ द लेबर ब्रीथिंग, ठीक है। इसके बाद हम मूव ऑन किए टुवर्ड्स इट्स मैनेजमेंट, मैनेजमेंट में हमने क्या देखा कि हमारे पास हाई फ्लो ऑक्सीजन एंड वेंटिलेशन इज एडमिनिस्टर्ड, थोरेसिक केज डैमेज हो रहा है तो हमें वेंटिलेशन को जो है ना प्रॉपर करना है, इमीडिएट जो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है जैसे मैंने आपको पहले बताया था ओपन हीमोथोरैक्स हो गया, मैसिव हीमोथोरैक्स हो गया, टेंशन हीमोथोरैक्स हो गया, फ्लेयर चेस्ट हो गया, इन सबको हमने डील करना है अकॉर्डिंग। वी हैव मूव टुवर्ड्स द एब्डोमेन, एब्डोमेन को हमने इवैल्यूएट करने के लिए पहले हमने इंस्पेक्ट किया कि एब्डोमेन के ऊपर किसी किस्म के कोई वुंड्स तो नहीं है, एब्डोमिनल मूवमेंट्स हमने चेक की विद रेस्पिरेशन, इसके अलावा हमने ब्रूज मार्क्स और कोई भी जो पेनिट्रेटिंग वुंड है वो हमने देख लिया अलॉन्ग विद पेशेंट की टू लुक फॉर एनी टेंडरनेस एंड रीबाउंड टेंडरनेस। रीबाउंड टेंडरनेस का मतलब ये होता है कि जब हम डीप पैल्पेशन में जो है ना एक दफ़ा अपने हैंड को अंदर की तरफ डिप करते हैं और फिर बाहर की तरफ जैसे छोड़ते हैं ना, तो जैसे हम लूज करते हैं अपना हैंड तो उस वक्त पेशेंट को पेन होता है, उसको हम कहते हैं रीबाउंड टेंडरनेस, ठीक है। हमने पेशेंट को ऑस्कल्टेट कर लिया फॉर बाउल मूवमेंट्स। नाउ मूविंग टुवर्ड्स द मैनेजमेंट, अगर हमारे पास कोई इवैसिलेटेड गट है हमने उसको पैक कर देना विद वार्म मॉइस्ट पैक्स और उसको हमने रिटर्न कर देना इनटू द पेरिटोनियम। मैंने आपको पहले बताया था कि कोई कंसील्ड हेमरेज है एब्डोमेन के अंदर तो उसके लिए हम फास्ट अल्ट्रासाउंड जो है ना वो परफॉर्म कर देते होते हैं, डायग्नोस्टिक पेरिटोनियल लवाज कर देते हैं जो डिफ्रेंशिएट करता है ब्लड को और गट कंटेंट्स को। इसके अलावा हम CT स्कैन परफॉर्म करते हैं तो पेशेंट इज हीमोडायनामिकली स्टेबल। वो करते हैं टुवर्ड्स द पेल्विस इवैल्यूएशन, पेल्विस में हम क्या देखते हैं कि जो पेल्विस इज जेंटली कंप्रेस्ड एंड डिस्ट्रैक्टेड मैनुअली टू चेक फॉर द पेन एनहांसमेंट एंड स्टेबिलिटी, कि अगर पेल्विस में कोई फ्रैक्चर हुआ हुआ है, पेल्विस कोई बोन फ्रैक्चर है तो हम थोड़ा सा कंप्रेस करते हैं और जो है ना मूवमेंट कराते हैं पेशेंट की इन ऑर्डर टू लुक फॉर एनी काइंड ऑफ पेन और फ्रैक्चर। ब्लड एंड एक्सटर्नल मीडिएटर्स इंडिकेट्स यूरेथ्रल इंजरी। मैनेजमेंट में क्या होगा कि हम इसमें पेल्विक बाइंडर लगा देंगे, पेल्विक फ्रैक्चर इज सस्पेक्टेड, प्रेजेंस ऑफ अगर हमारे पास पेल्विक फ्रैक्चर्स हैं तो वो हमारे पास वारंट करेगा लॉस ऑफ 2 liters ऑफ ब्लड, तो हमें यहाँ पे हर हाल में ब्लड की ट्रांसफ्यूजन करानी है। सुपरा प्यूबिक कैथेटराइजेशन इज डन इफ द यूरेथ्रल इंजरी इज सस्पेक्टेड ऑन डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन। नाउ मूविंग ऑन टुवर्ड्स एक्सट्रीमिटीज विच आर आर लिम्स, ठीक है। हमने देख लिया कि अगर हमारे पास ड्रामेटिक इंजरी आई है
किसी भी किस्म के अगर हमारे पास ट्रॉमेटिक इंजरी आई है तो उसमें हमने सबसे पहला जो काम करना है वो अपना प्राइमरी सर्वे का, ATLS का प्राइमरी सर्वे का ABCDE जो है ना अप्रोच, उसको लेके चलना है। आर ट्रॉमेटिक इंजरी टू द एक्सट्रीमिटी शुड नॉट डाइवर्ट द अटेंशन फ्रॉम द प्रायोरिटीज़ ऑफ मैनेजमेंट। यही बात मैंने अभी आपको की, लिम्स आर असेस्ड फॉर द साइन ऑफ पेनिट्रेटिंग और ब्लंट इंजरीज एंड फॉर एनी फ्रैक्चर लिम को हमने देख लेना है फॉर एनी साइंस ऑफ पेनिट्रेटिंग और ब्लंट इंजरीज। डिस्टल न्यूरोवास्कुलर स्टेटस जो है उसको हमने असेस कर लेना है, कंपार्टमेंट सिंड्रोम को रूल आउट कर लेना है, टेनस एंड डिफॉर्मिटी को असेस कर क्या करेंगे कि अगर हमारे पास कोई एक्सटर्नल ब्लीडिंग हो रही है तो उसको हमने स्टॉप करना है विद प्रेशर ड्रेसिंग, कोई लिम्ब डिफॉर्मिटी है तो उसको हमने एक्सटर्नल स्प्लेंट करना है, कंपार्टमेंट सिंड्रोम को मैनेज करना है बाय फेशियोटमी, वैस्कुलर इंजरी हुई है उसको हमने कंफर्म करना है विद हेल्प ऑफ डॉपलर एंड हेल्प ऑफ वैस्कुलर सर्जन इज आस्क्ड फॉर सर्जरी, नर्व कंडक्शन है तो हमने नर्व इंजरीज, अगर नर्व कंडक्शन स्टडीज आर डन फॉर नर्व इंजरीज, ठीक है यहाँ से ही हो गया कि अगर कोई नर्व इंजर्ड है तो हमें नर्व कंडक्शन को भी स्टडी करना है। देन मूविंग ऑन टू वर्ड्स द स्पाइन, जो स्पाइन है इज इंस्पेक्टेड एंड पैल्पेटेड फॉर डिफॉर्मिटी एंड टेंडननेस, फोकल न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट इन द फॉर्म ऑफ पेरेसिस और प्लेजिया इज असेस्ड। स्पाइन के जो डैमेज होगा तो उससे जो बॉडी में कॉन्सिक्वेंस होंगी वो या तो पेरेसिस होगी, वीकनेस होगी, या प्लेजिया होगा, पैरालिसिस होगा, ठीक है। इसके अलावा हम मूव ऑन करते हैं टुवर्ड्स योर स्पाइन। सबसे पहले पेशेंट को इमोबिलाइज करेंगे इन ऑर्डर टू इमोबिलाइज द स्पाइन ऑन द स्पाइन बोर्ड। लॉग रोल टेक्निक हम इस्तेमाल करेंगे फॉर द मूवमेंट ऑफ पेशेंट, फॉर शिफ्टिंग द पेशेंट और उसके बैक के असेसमेंट के लिए। न्यूरोसर्जन जो है उसके हम कंसल्टेशन करेंगे इन ऑर्डर फॉर एनी काइंड ऑफ स्पाइन इंजरी। सीरीज स्कैन MRI ऑफ द स्पाइन करवा लेंगे। एनी पार्ट ऑफ मैनेजमेंट कंसिडरेशन शुड बी गिवन टू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एनाल्जेजिया, एंटीबायोटिक्स, टेटनस प्रोफाइलेक्सिस एंड अदर लाइफ सेविंग ड्रग्स। इसका मतलब ये है चाहे हम प्राइमरी सर्वे को फॉलो करें या हम सेकेंडरी सर्वे को फॉलो करें, सेकेंडरी सर्वे में चाहे हमारे पास फेस एंड हेड एंड फेस की कोई इंजरी हो, चेस्ट की इंजरी हो, एबडोमिन की इंजरी हो, एट दी एंड हमें एनाल्जेजिया देना है, एंटीबायोटिक्स प्रेफर करनी है, टेटनस प्रोफाइलेक्सिस करनी है, क्योंकि जब भी किसी किस्म की एनी काइंड ऑफ इंजरी होती है वहाँ पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के 100% चांसेस होते हैं। तो इस सब को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते होते हैं, एंटीबायोटिक्स प्रेफर करते होते हैं। और हॉस्पिटल के इन्वायरमेंट में टेटनस मौजूद होता है क्योंकि वहाँ पर डिफरेंट जो है पेशेंट हर रोज़ के लिहाज से विजिट कर रहे होते हैं, तो हमें टेटनस प्रोफाइलेक्सिस भी करना होता है। ATLS के बोथ प्राइमरी एंड सेकेंडरी सर्वेस कंप्लीट हो गए। डेफिनेटिव जो केयर प्लान है ये इतना जो है ट्रिगरी नहीं है, वो यही है कि जो हमारा बॉडी पार्ट डैमेज हुआ है उसको हमने उसके अकॉर्डिंगली ट्रीट करना है। जो हमने क्या करना है डेफिनेटिव केयर प्लान में, जो पेशेंट है उसको हमने कंसर्न वार्ड में, यानी जिस पार्ट ऑफ द बॉडी का उसको ट्रॉमा है, डेफिनेट इंजरी है, उस वार्ड में हमने पेशेंट को एडमिट कर देना है। पेशेंट को एडमिट करने के बाद जो है हमें पेशेंट को स्पेशलिस्ट को जो है अटेंशन में, स्पेशलिस्ट के अटेंशन में उसको प्रेजेंट करना है। इसके अलावा जो पेशेंट के केयर के लिए हमारे पास कोई ना कोई जनरल या फिर ऑर्थोपेडिक सर्जन जो है ना वो मौजूद होना चाहिए। हमारे पास चेयर लिफ्ट मैन्यूवर जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा, ये इन्होंने हमें प्रोसीजर बताया है कि चेयर लिफ्ट मैन्यूवर बेसिकली है क्या। इसमें हमने करना है कि जो फिंगर्स ऑफ वन हैंड है डॉक्टर की, उसको उसने प्लेस करना है अंडर द मैंडिबल, ठीक है। ये जैसे हमारे पास पेशेंट है, इसकी जो मैंडिबल है इसके नीचे लोअर इंसाइजर्स के पास जो है डॉक्टर अपना जो है फिंगर रखेगा, ठीक है, विच इज देन जेंटली लिफ्टेड अपवर्ड। और इस एंड से जो है चेन को लिफ्ट करेंगे अपवर्ड टू ब्रिंग द चेन इंटीरियर, द थंब ऑफ द सेम हैंड स्लाइटली डिप्रेस द लोअर लिप टू ओपन द माउथ। और इसी हैंड का जो थंब है वो इस लोअर लिप को ओपन करेगा इन ऑर्डर टू ओपन द माउथ, लोअर करेगा इन ऑर्डर टू ओपन द माउथ, ठीक है। और जो थंब है उसको हम प्लेस करेंगे बिहाइंड द लोअर इंसाइजर्स एंड साइमल्टेनियसली द चेन इज जेंटली लिफ्टेड। चेन को हमने जेंटली लिफ्ट कर दिया। चेन लिफ्ट मैन्यूवर को मैंने आपको पहले बताया था, हम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ये हाइपर एक्सटेंशन ऑफ द नेक को प्रिवेंट करता है। इसके अलावा अगर हमारे पास सर्वाइकल फ्रैक्चर हुआ हुआ भी है तो एक कॉर्ड के इंजरी होने से प्रिवेंट करता है, ठीक है। ये हमारे पास इसकी पिक्चुरल रिप्रेजेंटेशन हो गई है कि हमने लोअर इंसाइजर्स के पास अपने फिंगर्स रखी हैं, जो थंब है वो लोअर लिप को ओपन करेगा इन ऑर्डर टू ओपन द माउथ, ठीक है। और इससे जो हम पेशेंट का एयर वे है ना उसको हम प्रॉपरली मेंटेन करते होते हैं। हमारे पास जो है जॉ थ्रस्ट मैन्यूवर रिप्रेजेंट करी है, और ये वाली जो पिक्चर है इसके अंदर लॉग रोल टेक्निक जो मैंने आपको बताया कि पेशेंट की स्पाइन इंजरी के अंदर हमें चेक करनी है कि, तो एक साइड से हमने देखें जो ये वाले सर्जन हैं OT अटेंडेंट हैं, इन्होंने सर्वाइकल स्पाइन जो है उसको होल्ड किया हुआ है कि जो है ना इनकी सर्वाइकल स्पाइन पर कोई फ्रैक्चर ना आए। यहाँ से ये डॉक्टर ने होल्ड किया हुआ है लॉग रोल टेक्निक की, जिस तरह लकड़ी का एक अपने लॉग होता है ना उसको रोल करते हैं वैसे,
कि पेशेंट की बॉडी के अंदर कोई मूवमेंट है कि पेशेंट को स्टल करके फिर हम मूव ऑन करवाएंगे। ATLS यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया। आपको मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। थैंक यू सो मच।